घर में एक छोटा सा बेबी आने पर कितनी खुशियां बढ़ जाती हैं। लेकिन अगर ये छोटा बेबी बिल्कुल स्वस्थ हो तो खुशियां डबल हो जाती हैं। ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ? वैक्सीन और पीडियाट्रिशियन के चेकअप के साथ साथ एक टेस्ट बहुत जरूरी है जिसे हम कहते हैं नियोनेटल हियरिंग स्क्रीनिंग। ये टेस्ट क्यों करना है? क्योंकि एक छोटा बच्चा हमें नहीं बता पाएगा कि वो हमारी आवाज सुन पा रहा है या नहीं सुन पा रहा है। इस टेस्ट का नाम है OAE यानी कि ऑटो अकूस्टिक एमिशंस। ये एक बेहद ही सिंपल, पेनलेस, फास्ट और इनएक्सपेंसिव टेस्ट है। इस टेस्ट के माध्यम से हमें इमीडिएटली पता चल जाता है कि हमारा बच्चा हमारी आवाज सुन रहा है या नहीं सुन पा रहा है। ये टेस्ट बेबी के जन्म के 1 महीने के अंदर किया जाना चाहिए। क्यों है ये टेस्ट इतना जरूरी? क्योंकि अगर बच्चा सुनेगा तो ही वो बोलेगा और समझेगा। अगर हमारा बच्चा सुन नहीं पा रहा है तो उसको आगे बोलने में, लैंग्वेज डेवलपमेंट में, उसकी ब्रेन डेवलपमेंट में परेशानी आएगी। अगर हमारे बच्चे की हेयरिंग प्रॉब्लम है और हम जल्दी पता न लगा पाएं तो इसकी वजह से उसे लर्निंग डिसेबिलिटीज हो सकती हैं। और अगर हम इसको जल्दी पकड़ लें तो टाइम पर इलाज करने से हमारा बच्चा बिल्कुल सामान्य रूप से डेवलप कर सकता है। और यही कारण है कि पीडियाट्रिशियंस और ENT डॉक्टर्स इस टेस्ट को रेकमेंड करते हैं। आइडियली न्यूबॉर्न हियरिंग स्क्रीनिंग हर बच्चे में होनी चाहिए, यानी कि यूनिवर्सली होनी चाहिए। पर कुछ कैटेगरी होती है हाई रिस्क बच्चों की, जिसमें ये टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हर हालत में कराया जाना चाहिए। ये कैटेगरीज कौन सी हैं? जो बच्चा पैदा होते समय जिसे ऑक्सीजन की कमी रही हो, यानी कि बर्थ एस्फिक्सिया हुआ हो, NICU में कम से कम 5 दिन रहा हो या फिर वेंटिलेटर पे रहा हो, जिसका पैदा होते समय वजन कम रहा हो, जिनके घर में परमानेंट चाइल्डहुड हियरिंग लॉस की समस्या रही हो, या फिर प्रेगनेंसी के दौरान मदर को टॉर्च इन्फेक्शंस रही हो और बच्चे को पैदा होते समय बहुत ज़्यादा पीलिया रहा हो, जिसकी वजह से उसे एक्सचेंज ट्रांसफ्यूजन की जरूरत रही हो। इन बच्चों में ये टेस्ट बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये सब चीज़ें हमारे बच्चे की हेयरिंग को अफेक्ट करती हैं। ये टेस्ट किया कैसे जाता है? एक बहुत ही सिंपल सी मशीन होती है जिसका प्रोब, जैसे कि हमारा ईयरफोन का हेड होता है, उसे बच्चे के कान में डाला जाता है और इमीडिएटली हमें रिजल्ट पता चल जाता है कि बच्चा सुन रहा है या नहीं सुन पा रहा है। तो अगर आपके घर में एक न्यूबॉर्न बेबी की खुशी है या आपके रिलेटिव्स के घर में एक न्यूबॉर्न बेबी हुआ है तो ये इन्फॉर्मेशन उनके साथ तुरंत शेयर कीजिए ताकि हम इंश्योर कर सकें कि हमारा बच्चा अच्छे से सुन रहा है, उसकी लर्निंग कैपेबिलिटीज और उसका उज्जवल भविष्य हम सिक्योर कर पाएं। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए या फिर कंसल्टेशन के लिए मुझे डॉक्टर रुचिका जुनेजा सूद को सूद हॉस्पिटल कैथल में कंसल्ट कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।